गाइस आज की वीडियो में बात करने वाले हैं मोन्टोरेक्स एलसी टैबलेट के बारे में, जो कि आपको निकोलस फार्मा की देखने को मिल जाती है। और गाइस बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो इसके अंदर आपको लीवोसिट्रोजन, हाइड्रोक्लोराइड और मोन्टोक्लास देखने को मिल जाता है। बात करते हैं इसके यूजेस की, तो इसका हम बहुत ज़्यादा यूज कोल्ड से संबंधित बीमारियों में करते हैं, जैसे कि खांसी, जुकाम वगैरह या गले में सूजन वगैरह अगर आ जाती है तो इसमें हम इसका यूज करते हैं। और गाइस बात करते हैं इसके प्राइस की, तो ये आपको 200 रुपीज़ में किसी भी मेडिकल शॉप से देखने को मिल जाती है। और गाइस ये आपको 15 स्ट्रिप की टैबलेट में आपको देखने को मिलती है। और गाइस वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।